ये देखिए मैंने सोल्डी आयरन खरीदा है। इसका शोल्डर से डी आयरन, इसका प्राइस है 336 मैंने खरीदा है 320 में। और ये मैंने बापूजी नगर से लिया है, उड़ीसा से। इसका सोल्डी आयरन का है, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हो कैसे सोल्डी आयरन है, अच्छी क्वालिटी का है। ये देखिए, तो देखिए इसका कोड भी दिया गया है। ये देखिए, ये देखिए निकल जैसे, देखिए देखिए सोल्डी आयरन, देखिए शोल्डर लिखा है इसमें। ये देखिए, मैं देखा था आपको लाइन, देखिए ये देखिए, ये देखिए जूम हो जाए यार, जूम हो जाए। भलो क्वालिटी सोल्डी आयरन।